तो भैया जी बुलेट आई थी अपने दौरा भाई, सर्विस खतरे। तो अपन देखा तो इसका रियर अलॉय व्हील था ना, जो पिछला अलॉय व्हील था भाई वो क्रैक हो रहा है, क्योंकि बढ़िया कंपनी का नहीं था भाई, वो लोकल है। एक बार पहली साइड तो और दिखा दे। तो भाई ये व्हील वेल डलवाओ ना, बढ़िया कंपनी के डलवा करो भाई, ताकि कुछ टाइम तक चल जावे भाई। वीडियो ना के शेयर करो, ताकि और भी को भाई की बाइक में इसी दिक्कत आवे। तो भाई लोकल व्हील ना गलवाओ, बढ़िया व्हील गलवा ले भाई।